वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। ये आप देख सकते हैं एलजी का सिंगल डोर फ्रिज है। इसमें नो कूलिंग की प्रॉब्लम थी। ये आप देख सकते हैं यहाँ से साउंड आ रहा है। ये कस्टमर ने क्या इसमें ओवर आइस आ रही थी, तो कस्टमर ने बर्फ़ को हटाने के लिए पेचकस या कोई मेटल यूज़ कर दिया। उसके कारण ये फ्रिज में छेद हो चुका है, तो इससे पूरी गैस उड़ चुकी है। अब ये फ्रीजर रिप्लेस होगा और रिप्लेस होके इसको ओके करेंगे, इसमें गैस फिल कर देंगे। इसका आप मॉडल देख सकते हैं, ये एलजी सिंगल डोर का मॉडल है, आप देख सकते हैं। प्लीज़ सब्सक्राइब।